भारत अभियान के तहत गांव में साफ सफाई की गई। संवाददाता भरत जीनगर रानी स्टेशन। रानी स्वच्छ भारत अभियान के तहत चंद्राचारनान गांव में ग्राम विकास अधिकारी रमेश मीणा व सरपंच चौथी देवी ने गांव की सफाई के लिए एक अभियान शुरू किया। सफाई कर्मचारियों द्वारा गांव में बने नालों की सफाई, नालों के आसपास घास फूस बबूल को काटकर नालों में मलबे को निकालकर व जगह जगह कचरे के ढेर की सफाई की जा रही है। गाँव के नागरिकों ने बताया कि सफाई बढ़िया हो रही है। ग्राम विकास अधिकारी रमेश मीणा ने बताया कि स्वच्छता मिशन के तहत जहाँ भी गंदगी होगी वहाँ सफाई करवाई जाएगी। नालों की सफाई का कार्य जारी रहेगा। सरपंच चौथी देवी ने बताया कि गांव में सफाई होने से मच्छर नहीं फैल सके, मौसमी बीमारियों का खतरा नहीं बढ़ पाए।